अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और वेलकम करते हैं आपको हमारे चैनल मेडिकल लाइफ केयर में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एसिफाइल सिरप। एसिफाइल सिरप के किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है और कब कब इस्तेमाल किया जा सकता है, डिटेल में जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों, एसिफाइल सिरप एक कफ सिरप है। इसमें एसिफाइलिन, पेप्राजीन एंड डिफाइड्रिन और मिन एसियल पाया जाता है। ये एक कफ सिरप है। ये खांसी में इस्तेमाल होता है। बच्चों को सर्दी लग जाए, चेस्ट इन्फेक्शन हो जाए, रात को नींद ना आए, छाती पे दर्द हो, चेस्ट पे पेन हो, उसके लिए भी ये बहुत मुफीद साबित होता है। एसिफाइल सिरप जो कि 60 ml और 120 ml की पैकिंग में मार्केट में मौजूद है, ये खांसी के लिए और चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा अहम और मुफीद साबित होता है। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा कर लें, उसके बाद इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।